ये है हमारा गेमिंग पीसी और ये है हमारा गेमिंग कीबोर्ड। और जैसे कि देख रहे हो ये माउस है और ये है सीपीयू जिसमें हमारे i12 विथ 12 जनरेशन है। और ये हमारा बूफर और ये हमारा गेमिंग फ़ोन जिसमें हम गेम खेलते हैं BGMI। ये देखो ये हमारा सेटअप, इसमें स्क्रीन चल रही है यूट्यूब की। तो ये है और ये है हमारे प्रियांशु भाई जो गेम खेल रहे अभी। तो ठीक है, लाइक करो, फॉलो करो, थैंक यू।